ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਮੈਥ ਵਿਦ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੁਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਫਾਇਰਮੈਨ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਫਾਇਰਮੈਨ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ 1 ਅਕਤੂਬਰ ਨੂੰ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਡੇਲੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਡੇਲੀ 8 ਵਜੇ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਸ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰਨ ਦੇ ਅਨੇਕਾਂ ਹੀ ਫਾਇਦੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਆਲ ਸਬਜੈਕਟ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਆ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ GK ਦੇ ਪੈਟਰਨ ਵਗੈਰਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ MCQ ਪਤਾ ਲੱਗਣਗੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ MCQ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਕੰਪੀਟੀਟਿਵ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ PSSB ਬੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੈਥ ਅਤੇ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦੇ ਕੰਸੈਪਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੌਕ ਟੈਸਟ ਅਟੈਂਪਟ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਥ ਅਤੇ ਰੀਜ਼ਨਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਆਲ ਸਬਜੈਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਲ ਟੌਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਫਾਇਰਮੈਨ ਦੇ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਕੇ ਵੀ ਨਾ ਛੱਡਿਓ ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਹੋ ਸਕੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 1 ਮਹਾਤਮਾ ਬੁੱਧ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਿਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਹੋਈ ਸੀ ਮਹਾਤਮਾ ਬੁੱਧ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਬੋਧ ਗਿਆ ਦੇ ਸਥਾਨ ਤੇ ਹੋਈ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮਹਾਤਮਾ ਬੁੱਧ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਬੋਧੀ ਦਰਖਤ ਦੇ ਹੇਠਾਂ ਬੋਧ ਗਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਸੀ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦਾ ਸੰਸਥਾਪਕ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਦੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਸੀ ਸਵਾਮੀ ਦਯਾਨੰਦ ਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤ ਉੱਤੇ ਆਰੀਆ ਨੇ ਹੀ ਆਗਮਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਆਏ ਸੀ ਆਰੀਆ ਸਮਾਜ ਆਇਆ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਜਾਏ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਸਾਮਰਾਜ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਮੌਰੀਆ ਸਾਮਰਾਜ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੋ ਧਿਆਨ ਦਿਉ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਲਿਪੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਲਿਪੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਲਿਪੀ ਆ ਜੀ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰਹਿਮੀ ਲਿਪੀ ਤੋਂ ਲਈ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਸਕਦਾ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਦਾ ਜਨਮ ਕਿਹੜੀ ਲਿਪੀ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਬ੍ਰਹਿਮੀ ਲਿਪੀ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਵਾ ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖੀ ਲਿਪੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 35 ਅੱਖਰ ਸੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਨੂੰ 35 ਅੱਖਰੀ ਵੀ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 41 ਅੱਖਰ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ 6 ਅੱਖਰ ਨਵੇਂ ਜੋੜੇ ਗਏ ਆ ਕਿਹੜੇ ਅੱਖਰ ਨਵੇਂ ਜੋੜੇ ਗਏ ਆ ਸੱਸੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਗੱਗੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਗੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਖੱਖੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਜਿੱਜੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਫੱਫੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਲੱਲੇ ਪੈਰ ਬਿੰਦੀ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਉਂ ਪਈ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਲਿਖਦੀ ਹਾਂ ਬੋਲੀ ਬੋਲੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਦੀ ਉਹਦੀ ਬੋਲੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਬੈੜੀ ਆ ਜਾਂ ਉਹਦੀ ਬੋਲੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਮਿੱਠੀ ਆ ਹੈ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਬੋਲੀ ਕੀ ਆ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੋਲੀ ਆ ਮੈਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਾਤਾ ਬੱਬੇ ਹੋੜਾ ਲੱਲੇ ਦੇ ਪੈਰ 'ਚ ਬਿੰਦੀ ਉੱਪਰ ਬਿਹਾਰੀ ਤਾਂ ਇਹ ਬਣ ਗਿਆ ਬੋਲੀ ਬੋਲੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾ ਸੁਣਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਫਰਕ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਅੱਖਰਾਂ ਨੂੰ ਵਰਤਣ ਦੇ ਲਈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਰਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਲਿਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਅੱਖਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਅਰਬੀ ਫਾਰਸੀ ਤੋਂ ਇਹ ਅੱਖਰ ਲਏ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਦੱਖਣ ਦੇ ਵੱਲ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਿਰੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜਾ ਦੱਖਣ ਦੇ ਵੱਲ ਭਾਰਤ ਦਾ ਸਿਰਾ ਵਾ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੰਦਰਾ ਪੁਆਇੰਟ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਠੀਕ ਹੈ ਇੰਦਰਾ ਪੁਆਇੰਟ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਆਂਡੇਮਾਨ ਨਿਕੋਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਹੁਣ ਐਟ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਈਸਟਰਨ ਇੰਡੀਆ ਗੇਟਵੇ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਸੂਰਜ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੱਥੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੂਰਜ ਨਿਕਲਦਾ ਵਾ ਅਰੁਣਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜ੍ਹਦਾ ਸੂਰਜ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਅਰੁਣਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਸੂਰਜ ਅਤੇ ਛਿਪਦਾ ਕਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਲੇਟ ਛਿਪਦਾ ਵਾ ਜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਆਈਸੋਲੀਨ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਿਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਲਈ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂਜੀ ਆਈਸੋਲੀਨ ਜਦੋਂ ਦੇਖੋ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਈਸੋਲੀਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸਾਨੂੰ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਿੱਠਾ ਖਾਣ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੂਗਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਸੇਵਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਆਈਸੋਲੀਨ ਆ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਜਦੋਂ ਆਈਸੋਲੀਨ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਲਿਕੁਇਡ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਉਹ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪਰ ਆਈਸੋਲੀਨ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕਿਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਲਈ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲਈ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਅਤੇ ਇਹ ਗਲੂਕੋਨ ਨੂੰ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲਦਾ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਬੀਹੂ ਕਿਸ ਸਟੇਟ ਦਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਬੀਹੂ
बीहू आ जिहड़ा इह असम का फेमस लोक नाच लोक त्यौहार आ फैसटिवल आ ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर। ठीक है, बीहू किस स्टेट का मशहूर त्यौहार आ? असम का। नैक्सट है जी, गॉसबेरी विच किस तरह का विटामिन हुंदा? हाँ जी, गॉसबेरी दे विच केड़ा विटामिन हुंदा वा? विटामिन सी। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर है। विटामिन सी आ जिहड़ा ये विटामिन सी की घाट नाल मसूड़ियां का रोग होंगे जिन्हों से सकरवी का रोग बोलते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना। नैक्सट है, भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन सी? हाँ जी, भारत का पहला गवर्नर जनरल आ जिहड़ा ये कौन सीगा? देखो जेकर तुहानू वाइसराय की गल आ जाए तो लॉर्ड कैनिंग, भारत का पहला वाइसराय से लॉर्ड कैनिंग, पर भारत का पहला गवर्नर सीगा कौन सी गवर्नर भारत के पहले? वारन हेस्टिंग्स। ऑप्शन नंबर बी इज़ द राइट आंसर। लॉर्ड कैनिंग पहले वाइसराय से, ध्यान दो। ठीक है, तो लॉर्ड हेस्टिंग्स की जेकर असी गल करिए, वारन हेस्टिंग्स की, इन्हों 1773 रेगुलेटिंग के तहत बनाया गया सी। इन्हों के समय कलकत्ता 1774 सुप्रीम कोर्ट लगी सी जिसद पहला जज सीगा इप्पे। कागज़ की खोज किस देश ने की? हाँ जी, साइंस एंड टैक्नोलॉजी के विचों लिया गया वा। कागज़ की खोज किहड़े देश ने की है? चाइना ने। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट, डॉग का साइंटिफिक नेम की है? हाँ जी, डॉग आ जिहड़ा इसका साइंटिफिक नेम की है? कैनिस लप्स फैमिलिज। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम की सी? हाँ जी, गौतम बुद्ध का जो बचपन का नाम आगा जी सिद्धार्थ। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम आ जिहड़ा वह सीगा सिद्धार्थ ते गौतम। इन्हां दे पिता का नाम से संशोधन अते माता का नाम से माता देवी। नैक्सट है, आर्मड फोर्स का डायरैक्टर कमांडर कौन हुंदा? हाँ जी, आर्मड फोर्स का डायरैक्टर कमांडर आ जिहड़ा ये हुंदे आ प्रेजिडेंट। ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर। ठीक है जी, नैक्सट, अंधरात्ता किस विटामिन की घाट नाल हुंदा? हाँ जी, जदों भी विटामिना की गल हुंदी है तां मैं तुहानू हमेशा दसदी हाँ कि तुसीं ए ते ही याद रख लेना, ए ते अंधरात्ता। विटामिन ए की घाट नाल अंधरात्ता हुंदा, विटामिन बी की घाट नाल बेरीबेरी हुंदा, बी फॉर बेरीबेरी याद रख लेना। विटामिन सी की घाट नाल सकरवी का रोग हुंदा वा। ठीक है, मैं वैसे नोट किए हुए देख लें आपां, विटामिन बी की घाट नाल बेरीबेरी, विटामिन सी की घाट नाल सकरवी, तो विटामिन डी की घाट नाल रिकटस रोग हुंदा। सकरवी मसूड़ियां दा रोग हुंदा, रिकटस हड्डियां ते दंद जिहड़े कमजोर हो जाते हैं। नैक्सट, पोंगल, पोंगल किस स्टेट का त्यौहार है? हाँ जी, पोंगल भारत ते श्रीलंका दे विच मनाया जाता वा। तो पोंगल आ जिहड़ा ये किहड़ी स्टेट का त्यौहार है? तमिलनाडु का। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। ठीक है जी, नैक्सट है, टैलीविज़न की खोज किसने की सी? हाँ जी, टैलीविज़न की खोज किसने की सी? जॉन लॉगी बर्ड ने। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। ठीक है, नैक्सट है जी, भारत की पहली औरत कौन सी जिसने राजभाग संभालिया सी? हाँ जी, भारत की पहली औरत जिहड़ी कि सम्राट बनी सी तो ये बनी सी जी रजिया सुल्तान। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। ठीक है, गुलाम वंश की शासक सी यह, इल्तुतमिस की पुत्री सी। अगे जी, मच्छी किस नाल सा लेंदी है? हाँ जी, जिहड़ी मच्छी आ वह गिल्स दे नाल सा लेंदी आ। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। तो तुसी इमेज दे विच देख सकते हो गिल्स की हुंदा, गिल्स दा जिहड़ा इह आ। ठीक है, ये पार्ट तुसी देख सकते हो इमेज दे विच, ध्यान नाल देखो। ठीक है, नैक्सट हुण आपां गल करदे हां जी अगले एम सी क्यू दी। इस दे दिल विच दो चैंबर हुंदे आ मच्छी दे विच, पर अपने दिल दे विच चार हुंदे आ। ठीक है, ये भी तुसी ध्यान रखो। नैक्सट है जी, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिता सी? हाँ जी, इनकलाब जिंदाबाद इसका नारा दिता सीगा हज़रत मोहिनी ने। ऑप्शन नंबर डी इज़ द राइट आंसर। ठीक है जी, ये तुसी ध्यान दे विच रखना। इनकलाब जिंदाबाद का जिहड़ा नारा 1921 दे विच मौलाना हसरत मोहानी ने दिता सी, जिसका हिंदी विच अनुवाद सी क्रांति अमर रहे। हसरत एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी सी, 1921 इंडियन नैशनल कांग्रेस का आगू भी सी। दिल्ली दे विच केंद्रीय असैम्बली दे विच बंब धमाके तो बाद पहली बार इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने लाया सी, ये भी तुसी ध्यान दे विच रखना। नैक्सट है, जिलियांवाले बाग की घटना किस साल हुई सी? हाँ जी, जिलियांवाले बाग की घटना 1919 दे विच हुई सी। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। 1919 दे विच हुई सी, इत्थे जो सभा बुलाई गई सी वो सत्यापाल
किचलू होरां बचाउण लई बुलाई गई सी। इन्हां नू रॉलेट एक्ट दे दौरान पुलिस वल्लों अरैसट किया गया सी। उस समय दी जेकर असीं गल करिए गवर्नर जनरल सीगे माइकल ओडायर अते गोली चलाउण वाला जनरल डायर सी। माइकल ओडायर नू उधम सिंह ने लंदन जाके मारिया। उधम सिंह का असल नाम शेर सिंह सी। उधम सिंह का जन्म 26 दिसंबर 1899 दे विच होया सी। ते जिलियांवाले बाग दे विच हंसराज ने गदारी की सी। गेट 1 ते 2 आ जिहड़े बंद कर दिते गए सी। नैक्सट है कांग्रेस छड्डन तो बाद सुभाष चंद्र बोस ने किहड़ी पार्टी जां ग्रुप बनाया सी। हाँ जी, सुभाष चंद्र बोस ने जदों कांग्रेस छड्डी सीगी तां किहड़ी ग्रुप बनाया सीगा उन्हां ने? नवा ग्रुप बनाया सी ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। 1939 दे कलकत्ता विखे बनाया गया सी। राणी लक्ष्मी बाई रेजीमेंट भी इन्होंने ही बनाई सी। आजाद हिंद बोस के फाउंडर राज बिहारी बोस सी। नैक्सट, पंजाब केसरी का नाम किसनों दिता गया? हाँ जी, पंजाब केसरी के नाम नाल जाणिया जाता है लाला लाजपत राय जी नूं। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। ठीक है जी, तो 1928 दे विच सैंडर्स ने साइमन कमीशन का विरोध करते समय इन्हां दे सिर जां आपां कह सकदे छाती दे उपर लाठियां मार के इन्हां नूं शहीद कर दिता सी। हाँ जी, अगे है जे पी सैंडर्स नूं किस स्थान पर मारिया गया? हाँ जी, जे पी सैंडर्स नूं मारिया गया जी किहड़े स्थान पर मारिया गया? ए मारिया गया सी लाहौर दे विच। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। साइमन कमीशन भी इत्थे ही उतरिया सीगा लाहौर च। नैक्सट है 1857 का विद्रोह सब तो पहला किसने शुरू किया? हाँ जी, 1857 का विद्रोह सब तो पहला मंगल पांडे ने शुरू किया। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है जी, भारत की पहली महिला गवर्नर कौन सी? हाँ जी, भारत की जिहड़ी पहली महिला गवर्नर बनी सी तो वह कौन सी? ए सीगी जी सरोजनी नायडू। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। भारत की पहली महिला गवर्नर सरोजनी नायडू सी। ठीक है, नैक्सट है सरोजनी नायडू आजाद भारत की गवर्नर का अहुदा संभालने वाली पहली औरत सी। उन्होंने 15 अगस्त 1947 तो 2 मार्च 1949 तक उत्तर प्रदेश की राजपाल वजों सेवा की सी। पंजाब के अंबाला के इन्हों का जन्म होया सी। नैक्सट है, वह पहली भारतीय औरत केड़ी है जो कि माउंट एवरेस्ट से 2 बार चढ़ी? हाँ जी, माउंट एवरेस्ट से 2 बार चढ़ने वाली भारतीय औरत आ संतोष यादव। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है, ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की सी? हाँ जी, ब्रह्मो समाज की जिहड़ी स्थापना वा ये की सी जी राजा राम मोहन राय ने। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। ठीक है जी, नैक्सट है वेदा वल मुड़ो ये नारा किसने दिता सी? हाँ जी, वेदा दे वल मुड़ो का नारा दिता सी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। इन्हों का बचपन का नाम से मूल शंकर। नैक्सट है जी, वास्को डी गामा कदों भारत आया? हाँ जी, वास्को डी गामा 1498 दे विच भारत आया। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है, ईस्ट इंडिया कंपनी कदों भारत दे विच आई सी? हाँ जी, ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 दे विच भारत आई सी। ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है, गुरु नानक देव जी का जन्म किस स्थान पर होया सी? हाँ जी, गुरु नानक देव जी का जन्म आ जिहड़ा ये कित्थे होया सीगा? ये होया सी जी ननकाणा साहिब। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। गुरु नानक देव जी का जन्म 1469 ईस्वी नूं रायपोई की तलवंडी जो कि अजक ननकाणा साहिब आ पाकिस्तान दे विच इत्थे होया सी। ते पिता का नाम सी मेहता कालू अते माता का नाम सी तृप्ता देवी। गुरु जी की भैन का नाम सी बीबी नानकी। तो गुरु जी नूं काली बेग नदी दे विच ज्ञान प्राप्त होया सी। 3 दिन अलोप रहे सी। 3 दिनों बाद बाहर आए जदों तो इन्होंने कहा सी ना कोई हिंदू ना कोई मुसलमान। प्राप्त होए ज्ञान का प्रचार करने के लिए इन्होंने उदासियां कीतियां सी। ठीक है, तो इन्हां दे समकालीन मुस्लिम सीगे बाबर। तो इन्हां दे 2 पुत्र सन बाबा श्री चंद अते बाबा लक्ष्मी दास। श्री चंद जी इन्हां दी सोच दे उल्ट सी, उदासी मत नाल संबंधित रखते सन। तो शैदपुर दे विखे बाबर ने आप जी नूं बंदी बनाया। तो गुरु जी नूं गुरु जी ने 4 उदासियां भी कीतियां सी। ठीक है, अपने जीवन का अंतिम जीवन करतारपुर विखे गुजारिया सी गुरु जी ने। गुरु जी दी जिहड़ियां फेमस जां आपां कह सकदे आं इंपोर्टेंट रचनावां ने, उह है सिद्ध गोस्ट, बावर बाणी, जपजी साहिब, बार मलार, बार आसा, आप जी दी प्रसिद्ध रचनावां ने। ते 1539 ईस्वी विच गुरु जी ज्योति जोत समा गए अपनी ते अपनी गुरगद्दी है जिहड़ी भाई लहणा जी नूं दित्ती, जिन्हां दा नाम गुरु अंगद देव जी आ, सिखां दे दूजे गुरु बने सी।
2022 ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ 553ਵਾਂ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕਿਸ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਕਦੋਂ ਕੀਤੀ ਸੀ? 1699 ਈਸਵੀ ਨੂੰ। 1699 ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਵਿਸਾਖੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਚੋਣ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਨੇ ਭਾਈ ਦਇਆ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਧਰਮ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਮੋਹਕਮ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਅਕਬਰ ਕਿਸ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਅਕਬਰ ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਸੀ? ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੂੰ। ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਆਇਰਨ ਮੈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਕਿਸ ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਆਇਰਨ ਮੈਨ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜੀ, ਹੁਣ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਤਾਂ 1907 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸੂਰਤ ਵਿਭਾਜਨ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਦੋ ਧੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਗਰਮ ਧੜੇ ਦੇ ਮੁਖੀ ਸਨ ਲਾਲ, ਬਾਲ ਅਤੇ ਪਾਲ ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਵੱਲਭ ਭਾਈ ਪਟੇਲ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਉਪਾਧੀ ਬਰਦੌਲੀ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੇ 1928 ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਵਿਜੇ ਘਾਟ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਵਿਜੇ ਘਾਟ ਲਾਲ ਬਹਾਦਰ ਸ਼ਾਸਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਆ। ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਹਾਂਜੀ, ਰਾਜਘਾਟ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਦਾ, ਸਾਤੀ ਘਾਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪੰਡਿਤ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਦਾ, ਸ਼ਕਤੀ ਘਾਟ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਦਾ, ਕਿਸਾਨ ਘਾਟ ਚੌਧਰੀ ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਦਾ, ਏਕਤਾ ਘਾਟ ਗਿਆਨੀ ਜੈਲ ਸਿੰਘ ਦਾ ਅਤੇ ਵੀਰ ਘਾਟ ਰਾਜੀਵ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਰਥ ਸ਼ਾਸਤਰ ਦਾ ਲੇਖਕ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਅਰਥ ਸ਼ਾਸਤਰ ਦੇ ਲੇਖਕ ਆ ਕੌਟਿਲਿਆ। ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਣਕਿਆ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਲ ਨਾਮ ਸੀ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਗੁਪਤ। ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕੌਣ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣੇ ਸੀ ਰਜਿੰਦਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ। ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਰੈੱਡ ਕਰੋਸ ਡੇ ਕਿਸ ਦਿਨ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਰੈੱਡ ਕਰੋਸ ਡੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ 8 ਮਈ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਰੈੱਡ ਕਰੋਸ ਡੇ 8 ਮਈ ਨੂੰ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਇਹ ਦਿਨ ਹੈਨਰੀ ਡੋਨਟ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਦਾ ਲੈਂਡ ਆਫ ਰਾਈਜ਼ਿੰਗ ਸਨ ਕਿਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਚੜ੍ਹਦੇ ਸੂਰਜ ਦੀ ਧਰਤੀ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਜਪਾਨ ਨੂੰ। ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਅਤੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਦਾ ਸੂਰਜ ਨੌਰਵੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਓਨਮ ਕਿਸ ਸਟੇਟ ਦਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਓਨਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕੇਰਲਾ ਸਟੇਟ ਦਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਤਿਉਹਾਰ ਆ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕਦੋਂ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ? ਹਾਂਜੀ, ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ 1911 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਅਤੇ 9 ਜਨਵਰੀ 1915 ਨੂੰ ਗਾਂਧੀ ਜੀ ਸਾਊਥ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਆਏ ਸੀ। ਇਸ ਦਿਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਭਾਰਤੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਦਿਵਸ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕਿਹੜੀ ਸੀ? ਕਲਕੱਤਾ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਲੀ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਲਾਰਡ ਹਾਰਡਿੰਗ ਦਾ ਰਾਜ ਸੀ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੰਛੀ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਭਾਰਤ ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪੰਛੀ ਹੈ ਮੋਰ। ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇੱਥੇ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਉਸ ਗ੍ਰਹਿ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਜਿਸ ਨੂੰ ਧਰਤੀ ਦੀ ਭੈਣ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਧਰਤੀ ਦਾ ਜੁੜਵਾਂ ਗ੍ਰਹਿ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਧਰਤੀ ਦੀ ਭੈਣ ਜਾਂ ਧਰਤੀ ਦਾ ਜੁੜਵਾਂ ਗ੍ਰਹਿ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੀ ਸ਼ੁੱਕਰ ਗ੍ਰਹਿ ਨੂੰ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਗ੍ਰਹਿ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਬ੍ਰਹਿਸਪਤੀ, ਜਾਣੀ ਕਿ ਜੁਪੀਟਰ। ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੈਟੇਲਾਈਟ ਆ ਕਿਹੜਾ ਵਾ? ਗੈਨੀਮੇਡ। ਅਤੇ ਨੀਲਾ ਗ੍ਰਹਿ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਚਮਕੀਲਾ ਗ੍ਰਹਿ ਸ਼ੁੱਕਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਈਵਨਿੰਗ ਸਟਾਰ ਐਂਡ ਮੋਰਨਿੰਗ ਸਟਾਰ ਸ਼ੁੱਕਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਲਾਲ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਗਲ ਗ੍ਰਹਿ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਸ਼ਨੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਜੋ ਛੱਲੇ ਆ ਇਹ ਗੈਂਸਾਂ ਅਤੇ ਧੂੜ ਦੇ ਕਣਾਂ ਤੋਂ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਝੰਡੇ ਦੀ ਲੰਬਾਈ ਅਤੇ ਚੌੜਾਈ ਦਾ ਅਨੁਪਾਤ ਦੱਸੋ। ਹਾਂਜੀ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਝੰਡੇ ਦੀ ਲੰਬਾਈ ਅਤੇ ਚੌੜਾਈ ਦਾ ਅਨੁਪਾਤ ਆ 3:2, ਪਰ ਜੇਕਰ ਚੌੜਾਈ ਅਤੇ ਲੰਬਾਈ ਕਹਿ ਦੇਣ, ਚੌੜਾਈ ਅੱਗੇ ਆ ਜੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ 2-3 ਲਗਾਓਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਸ਼ਨ ਇੱਥੇ ਏ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਝੰਡਾ 22 ਜੁਲਾਈ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਣਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਅਸ਼ੋਕ ਚੱਕਰ ਆ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 24 ਤੀਲੀਆਂ ਹਨ ਅਤੇ ਇਸਦਾ ਰੰਗ ਵੀ ਨੀਲਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ। ਵੈਸੇ 1950 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸਨੂੰ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਨਤਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਨੈਕਸਟ ਹੈ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਗੀਤ ਕਿਸ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਗੀਤ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਕਿਸ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ? ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਗੀਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਗੀਤ ਕਿਹੜਾ ਵਾ? ਬੰਦੇ ਮਾਤਰਮ। ਅਤੇ ਇਹ ਹੈਗੀ ਰਚਨਾ ਬੈਕਮ ਚੰਦਰ ਚੈਟਰਜੀ ਦੀ।
ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। जे राष्ट्रीय गाना आ जी तो वह लिखा वा रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है, 1911 के बंदे मातरम 1896 के गाया गया सी। नैक्सट है महात्मा गांधी जी ने राष्ट्रपिता किसने कहा सी? हाँ जी, महात्मा गांधी जी ने राष्ट्रपिता के नाम नाल जाने जाता, राष्ट्र माता सरोजनी नायडू तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। पर महात्मा गांधी जी ने राष्ट्रपिता कहा कि सुभाष चंद्र बोस जी ने। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। तो इस तो इलावा जे आप ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम नाल दादा भाई नौरो जी बोलिया जाता वा जाने जाता, लायन ऑफ पंजाब लाला लाजपत राय जी को कहा जाता, गुरुदेव के नाम नाल रविंद्रनाथ टैगोर को जाने जाता। भारतीय कैलेंडर किस चीज़ को लैके बनता है? हाँ जी, भारतीय कैलेंडर है जिहड़ा किस चीज़ को लैके बनता वा? शाका समत को। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है, हाँ जी, पीसमेकर शरीर के किस अंग नाल संबंधित है? हाँ जी, पीसमेकर आ जिहड़ा यह साढ़े हार्ट नाल संबंधित आ, दिल नाल। ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। तो साढ़े दिल के चार चैंबर हैं, साढ़े दिल का जिहड़ा भार 300 ग्राम हों 300 ग्राम, ठीक है, दिल का भार एक मिनट में 72 बार धड़कता वा और भ्रूण के 150 तो ज़्यादा बार धड़क जाता। साढ़े शरीर की मास्टर ग्लैंड केड़ी आ? जी, साढ़े शरीर की सब तो वड्डी ग्रंथी पूछ लिया जाए तो यह हमेशा ही याद रखना पट्यूटरी ग्रंथी होंगी है। ऑप्शन नंबर ए इतने राइट आंसर है। नैक्सट है जी, मनुख ने सब तो पहला केड़ी धातु वरती सी? हाँ जी, मनुख ने सब तो पहला कॉपर जाने के कॉपर मतलब तांबा वरत्या सी। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। मनुख ने लोहा धातु का पता लेट लग्या सी, ठीक है। हाँ जी, हुण असीं करदे हां मैथ रीजनिंग का पोर्शन। हाँ जी, हुण साडा जिहड़ा मैथ रीजनिंग का पोर्शन आ स्टार्ट हो चुका। सब तो पहला असीं मैथ करांगे। तुसीं देख सकते हो 9/13 प्लस 15/26 गुणा जिहड़े स्टार आ, हमेशा याद रखना स्टार का मतलब हुंदा गुणा, ठीक है, क्योंकि कंप्यूटर दे विच कई वारी टाइपिंग दे विच गुणा वन जिहड़ी नहीं आउंदी गी तां हमेशा स्टार आउंदा वा सानूं उस जगह ते, ठीक है जी। तो इहनू आपां सही करके पहलां तां लिख लैंदे आ, जिवें आपां लिखदे हुंदे आ 9/13 नूं, ठीक है, फिर गुणा, गुणा नहीं हो रहा प्लस हो रहा वा 15/26, उस तो बाद तुसीं देख सकते हो गुणा हो रहा है 39/75, ठीक है। जदों भी दो फ्रैक्शन गुणा होंदियां वा तां उहदे विच उपर ते हेठां वाले आपस दे विच जिहड़े कट हो जांदे आ, ठीक है जी, इस गल दा वी तुसीं ध्यान रखना। तां आपां कट कर लैंदे आ 15 × 1 = 15, 15 × 5 = 75, 13 × 1 = 13, 13 × 3 = 39, 13 × 2 = 26। देखो कोई होर तां नहीं कट हो रहा, फिर बच गया इह 9/13 प्लस 3/10। इहदा आपां लवांगे एलसीएम, जदों एलसीएम लवांगे उह बणूगा जी 130, ठीक है। एलसीएम तो चलो बन गया 130, तो उस तो बाद एलसीएम लैन तो बाद उपर बन गया इतने 90, तो इतने बन गया साढ़े को 39, तो यह बन गया जी 129/30। देख लो 129/130 केड़ी ऑप्शन दे विच पिया वा? ऑप्शन ए दे विच। तो ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है हल करो। हाँ जी, अगे असी हल करना है 4 - ब्रैकेट बॉड मास के रूल के अकॉर्डिंग। पहला असी ब्रैकेट खत्म करांगे, इतने है गया 5 + 1 - 5 + 1 - ठीक है। तो सब तो पहला असी छोटी ब्रैकेट खत्म करांगे, 4 - 5 + 1 - 4 × 3 गए 1 बच गया, तो वड्डा केड़ा वा 4 दे अगे प्लस का साइन आ, तो आप प्लस का ही रखांगे क्योंकि ब्रैकेट पाई है ना, ब्रैकेट पाई है तो 4 दिता वा, इहदा मतलब 4 पॉजिटिव ही आ, ठीक है। तो इतने की आप रखांगे हुण इतने 1, हुण 1 प्लस का हो गया 1 माइनस दे, तो आपस कैंसल हो गए 0 रहेगी, मगर बच गया 4 - 5। हुण 4 - 5 प्लस माइनस माइनस होंगे आ, 4 × 5 = 4 गए 1, साइन कि लगना वड्डे का, तो वड्डा किहड़ा 5 अगे माइनस आ, तो माइनस का साइन लग गया। ऑप्शन सी इतने राइट आंसर है। नैक्सट है जी, जेकर ए रेशो बी 2:3 आ, हाँ जी, असी गवांडी मैथड लगावे ए, क्योंकि ए रेशो बी रेशो सी पता करना वा। पहला ए वी ते सी, पहली लाइन के अकॉर्डिंग 2:3 आ, यानी कि ए दे कोरसपोंडिंग 2 आ, बी किन्ना वा 3 आ, फिर असी नाल नहीं लिखना, उस तो दूसरी लाइन च लिखना बी रेशो सी, यानी कि बी ए कोरसपोंडिंग 5 आ, सी किन्ना वा 6 आ। हुण असी इन्हां नूं करांगे जी आपस च मल्टीप्लाई। सब तो पहला मल्टीप्लाई करन तो बाद जिहड़ी एम्पटी जगह पई है तुहानूं दिख रही है ना, इह वाली इह की आ एम्पटी आ, इहदी जगह ते असी कुछ फिल करना वा, तो वह फिल करन दे लई असी सज्जा जां खब्बा फिल करना, इहदे सज्जे पासे आ, इहदे खब्बे पासे आ, ते इहदे सज्जे पासे आ, इधर सज्जे पासे हैगा वा 5, ठीक है, ते इहदे खब्बे पासे हैगा 3, उपर जां हेठां वाले नहीं सज्जे जां खब्बे च जाणा वा, ठीक है। हुण 2 + 5 = 10, 3 + 5 = 15,
6 18 इन्हों करती गुणा तो यह बन गया 10 15 18 किहड़ी ऑप्शन च पिया वा ऑप्शन बी दे विच पिया वा। ठीक है जी। नैक्सट है 5% कमीशन कट्टन तो बाद एक टीवी का मुल 15,200 रुपये है। हाँ जी 5% कमीशन कट लिया जाता तो उस तो बाद टीवी का मुल कितना रह जाता 15,200 रुपये। ठीक है तो टीवी का मुल पता करो, मैं मान लैनी हाँ कि टीवी का मुल कितना वा एक्स आ। हुण जिहड़ा 5% कट्टिया गया वा 5% कट्टन तो बाद 5% कटता टीवी का मुल कि रह गया 95% 95% सानू टीवी मिलिया, परसेंटेज का मतलब होंगे बटा 100। ठीक है 95% सानू मिलिया वा टीवी तो कि रेट पर मिलिया वा एक्चुअल रेट पर 95% मिलिया वा तो कि बनता वा 15,200। तो असी टीवी का कॉलम मुल देखना वा कि कमीशन कट्टन तो बिना कॉलम मुल है कि। ठीक है तो यह देखने के लिए आप करा सब तो पहला तुसी देखो इतने आ गया जी 95 तो 100 की हो रहा 100 सॉरी देखो इधर मैं मान लिया सी कि टीवी का कॉलम मुल एक्स था तो एक्स का मैनू 5% आ जिहड़ा कमीशन मिल गया मगर कि वा सी 95%। ठीक है ये कि वा रेट 15,200 बनता जो 5% कमीशन कट्टिया जाता यानी कि 95% का बनता 15,200। हूँ एक्स दा मतलब हों गुणा 95% का मतलब हों बटा 100। ठीक है बराबर है 15,200। तो हूँ जो आप देखते हैं 100 की है इधर 100 इधर डिवाइड हो रहा दूजे पासे जाके की होगा मल्टीप्लाई तो उस तरह 95 इधर मल्टीप्लाई हो रहा दूसरे पासे जाके की होजूगा डिवाइड। ठीक है जी। हूँ जेकर आप देखिए 95 मैं कट करा तो 95 16 से कट होगा 16 से कट हो जाना वा क्योंकि 95 16 नाल गुणा करांगे 1520 बनूगा तो छोटे तो छोटे पड़े पर कट सकते हो। यह है जी 16 तो इतने बन गया 0 तो नाल 2 जीरो आए पदों इन्हों मल्टीप्लाई करांगे 160 100 नाल तो यह बन जाना मेरे को 16,000। मतलब टीवी का रेट है जो 16,000 से 5% कमीशन कट्टन तो बाद सानू वह किन्ने च मिल गया 15,200 च। नैक्सट है एक आदमी ने एक कुर्सी 180 रुपये खरीदी तो 240 रुपये वेच दिती तो लाभ प्रतिशत पता करो। सब तो पहला तुसी देखो कुर्सी उन्हें खरीदी से 180 दे विच बेची किन्ने चा 240 दे विच किन्ना फायदा होया 60 रुपये का लाभ हो गया ना उन्हों तो लाभ प्रतिशत असी पता करना प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला हुंदा वा जी प्रॉफिट बटा कॉस्ट प्राइस यानी कि खरीद मुल गुणा 100। हुण प्रॉफिट किन्ना होया 60 रुपये का खरीद मुल किन्ना 180 रुपये गुणा किनू करना सी 100 नाल 60 एकम 60 60 180 ये बन गया जी 100/3 तो यू जो असी सॉल्व करेंगे बनूगा 33 सही 1/3 तो ये देख लो कि ऑप्शन दे विच पिया वा तो यह पिया मेरे को ऑप्शन सी च। नैक्सट है जी दो संख्यावां दा जोड़। हाँ जी दो संख्यावां वा जिन्हों का जोड़ 11,009 है जेकर इन्हों में एक संख्या 99,999 होवे इन्हां दे विच्चों एक संख्या तो दूसरी संख्या पता करो। हुण देखो मैनूं दूसरी संख्या नहीं पता मैं एक्स मान ली पर उहदा जदों असीं इस संख्या नाल क्योंकि एक संख्या तो पता ना इन्हां दो संख्यावां दा जोड़ कहिंदा कितना बन रहा 11,009 बन रहा। ठीक है 11,009 तो एक्स बराबर है 11,009 ते 99,999 है जिहड़ा इधर प्लस हो रहा दूजे पासे जाके की होना इहने माइनस होना 9 चों 9 गए 0 इतने भी रह गए जी साढ़े को 10 असी एक हासिल लै लवेंगे तो इतने बन गया 1 10 चो 9 गए 1 फिर 9 9 चो 9 गए 0 तो 10 चो 9 गए 1 तो यह बन गया 10 10 ऑप्शन ए इतने राइट आंसर है। नैक्सट है 619 53 74 49 85 222 इन्हों का असी करना वा जोड़। देखो इन्हों का जो असी जोड़ करना तुसी सब तो पहला देखो वैसे तो मैनू हुण आपां देखिए जे आपां इन्हां नूं देखिए तो आंसर तो हुण मैनू तो देखो पता वा पर मैं जे तुहानूं दसना होवे आपां तुहानूं समझा रहे हां क्योंकि तो इहदे विच आपां की करांगे सब तो पहला असी पिछला अंक जोड़ना वा पिछला इकाई अंक। हाँ जी इहदे विच देखो तुसी जदों भी असी जोड़ करना हुंदा तो असी पहले इकाई अंक का करांगे 9 9 ते 4 13 इकाई अंक मतलब सारे का इकाई अंक जोड़ देंगे 9 4 13 13 ते 5 किन्ने होंगे आ। हाँ जी 13 ते 5 की जे असी गल करिए बन गए 18 18 ते 2 किन्ने बन गए 20 20 बन गए तो 0 मैं इतने लिखती 2 गई पहले तो हासिल। ठीक है हूँ 0 0 तो सारे के मगर ही है तो आप जो 2 2 हूँ इनू जोड़ा 2 ते 1 3 हूँ दूसरा दुहाई अंक लेना वा 2 ते 1 3
सत्त पा के दस बन गया, दस ते अठ अठारह, अठारह ते दो बारह, ये बन गया जी दो, फिर रह गया हासिल। हुण आपां तीसरा अंक जोड़ लैंदे आ, ते ये तीन, ठीक है, दो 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 ते चार साढ़े कोल आ गए छे, छे ते तीन हो गए नौ, नौ ते एक दस, ते सोलह, ये बन गया जी मेरे कोल सोलह, एक गया फिर हासिल, फिर पांच ते चार नौ, नौ ते एक दस, ये बन गया दस हज़ार छे सौ भी। तो साढ़े कोल किसी ऑप्शन च नहीं गा, तो ऑप्शन डी इत्थे बनिया कोई नहीं। नैक्सट है अठ गुणा अठ, हाँ जी जिथे स्टार हो मतलब की है गुणा, अठ गुणा अठ गुणा अठ माइनस तीन गुणा तीन गुणा तीन, ठीक है। तो सब तो पहला तुसी देखो अठ अठ चौंह, हाँ जी अगे अठ गुणा अठ गुणा अठ, तीनों आपस गुणा हो रहे हैं, तो अठ गुणा अठ गुणा अठ जो असी अठ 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 चौंह चौंह अठ होंगे जी पाँच सौ बारह, ठीक है पाँच सौ बारह। तो इस तरह तीन ती है नौ, नौ ती है सताई, तीन की पावर तीन कितनी होती है नौ, ती है सताई। हुण असी पाँच सौ बारह के जो सताई माइनस करांगे बारह चो सत्त गए पाँच, इत्थे रह गया मेरे को जीरो, ठीक है फिर एक लई हासिल, तो इतने रह गया अठ, तो मगर रह गया चार सौ पचासी। तो ऑप्शन इतने सी राइट आंसर बन रही है। अगे है जी तीन सौ दस, तीन वटा दस, सत्त वटा पाँच, सोलह वटा तीन, तो पाँच वटा सत्त, ये पिन्ना दित्तियां हुई हैं, इन्हां चों दसना कि कहड़ी पिन वड्डी आ। सब तो पहला असं पहलियाँ दो लवेंगे, इन्हां दा कंपैरिजन करांगे। तो पहलियाँ दो लैके जिहदा उपर वाला अंक लै रही हूँ वो उपर ही लिखना वा, तीन पाँच पंद्रह, तो ये उपर लिख देवे, यदा उपरल वाला अंक लिया सत्तर, ये वड्डी बन गई जी सत्तर, सत्तर वड्डा कि पंद्रह, सत्तर वड्डा वा, ठीक है। तो वड्डी बन गई सत्तर, सत्त वटा पाँच तो बनी है, तो सत्त वटा पाँच, यद कंपैरिजन अगे असं तीसरी नाल करांगे सोलह वटा तीन नाल। हूँ सत्ती है इक्की होंगे सोलह पाँच अस्सी, कि वड्डी हो गई ये अस्सी वड्डा कि इक्की अस्सी, तो सोलह वटा तीन, सोलह वटा तीन, यद कंपैरिजन असी चौथी नाल करांगे क्योंकि असी वड्डी दसनी, जे तुसी छोटी दसोंगे तो छोटी छोटी नाल ले चलियो, ठीक है। हुण अगे असी जी, हाँ जी सोलह पाँच अस्सी, सोलह पाँच छियानवे, तो सोलह सात किन्ने बनणगे, सोलह सात तुहाडे कोल होणगे जी एक सौ बारह, हाँ जी इत्थे तुहाडे कोल सोलह सात बनणगे एक सौ बारह, ठीक है। उस तो बाद इत्थे बन गया एक सौ बारह, तो इत्थे बन गया पंद्रह, हूँ एक सौ बारह वड्डा सोलह वटा तीन तो बनया, तो ऑप्शन सी इत्थे राइट लगा देंगे कि सोलह वटा तीन भिन्न वड्डी है। नैक्सट है जी रिजन, हाँ जी अगे देखो रीजनिंग का पोर्शन अपना स्टार्ट हो चुका, पहला नंबर सीरीज़ के विचों आया, पांच नूं असी दो नाल गुणा करांगे ए बन जूगा दस, तेरह नूं दो नाल करांगे छब्बी, उन्ती नूं दो नाल करांगे अठवंजा, काट नूं दो नाल करांगे एक सौ बाई, ऑप्शन ए इत्थे राइट आंसर है। नैक्सट है हेठ लिखी लड़ी विच अंक पांच किन्नी वार आउंदा है, अते उस तो पहला एक आउंदा है अते बाद विच छे, हाँ जी कंडीशन दित्ती हुई है असी पांच दसना कि किन्नी बार आउंदा, पर उस तो पहला एक होवे बाद विच छे होवे, तां असी टोटल एक सौ छपंजा दसना कि कित्थे पिया वा ते किन्नी वार आउंदा वा। तो एक सौ छपंजा सब तो पहला तो एक ही पिया वा, ठीक है, होर कितें भी एक सौ छपंजा वा जिहड़ा नहीं बन रहा, तो ऑप्शन इत्थे ए ही लगावांगे कि ए पांच एक बार ही आउंदा जिस तो पहला एक आ ते बाद विच छे आ, ठीक है। अगे है जी सारी मेज़ कप हैं, सारी मेज़ की आ कप आ, तो सब तो पहला आप बना लें ये सारी मेज़ बना ली मैं, तो ये सारी की आ कप आ, ठीक है इस तरह बना लिया। तो एक बार स्ट्रक्चर दोबारा क्रिएट करते हैं, ये मेज़ बना ली मैं, तो ये आप बना लें कप क्योंकि उन्हें बोलिया कि सारी मेज़ की आ कप आ, ठीक है। फिर अगे उन्हें बोलिया कुछ कप कुर्सियां, मतलब कुछ कप कुर्सियां ने, यह मेरे को है जी सारी मेज़ जेडे की आ कप आ, हुण कुछ कप की हो गए कुर्सियाँ। अगे देखते हैं कि नतीजे फॉलो कर रहे हैं, कुछ मेज़ कुर्सियाँ हैं, हुण कुछ मेज़ कुर्सियाँ हैं, ये कुर्सियाँ पे पे ये कुर्सियाँ पे पे मेज़, इन्हों की तो आपस के कंध भी सांझी नहीं गी, तो आप बोल देवे कि नहीं गे ये गलत हो रहा कि फॉलो नहीं कर रहा। अगे कुछ कुर्सियाँ मेज़ हैं, जब कुछ कप ही कुछ मेज़ ही कुर्सियाँ नहीं होए तो कुछ कुर्सियाँ कितों मेज़ हो जाएगियाँ, तो ऑप्शन नंबर दो भी असी गलत कर देवे कि छिट्टा दो भी ये फॉलो नहीं कर रहा, मतलब ना तो पहला ही ना ही दूजा निकलता वा, ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर, ठीक है। अगे है जी सब तो पहला देखो तुसी इहदे विच की दसना वा, पैटर्न बनिया हुआ तुहाडे कोल इमेज आ, सब तो पहला जो असी देखते हैं एक सर्कल सानू दिता हुआ, फिर दूसरा सर्कल दिता, फिर तीसरा दिता, फिर चौथा दिता, पहले दे विच सर्कल आ जिहड़ा इहनू जदों आपां देखिए तां सर्कल आ जिहड़ा इधर पिया, ठीक है, फिर जिवें सर्कल रोटेट हुंदा हेठां चलिया जांदा फिल वाला पासा, ठीक है, फिर उस तों बाद की आ कि इह रोटेट होया, फिर इस तो बाद रोटेट होगा तो यह जो फिल वाला पासा इधर आजूगा, फिर इतों रोटेट होगा इधर जाऊगा, तो यह देखो ऑप्शन कि पई है,
ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਹੀ ਪਈ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਨੈਕਸਟ ਹੈ 64 ਕਿਹੜਾ ਸਹੀ ਸੰਬੰਧ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸਹੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਸਹੀ ਸੰਬੰਧ ਕਿਹੜਾ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਵਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਭਾਰਤ ਕੀ ਆ ਇੱਕ ਦੇਸ਼ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਦਿੱਤਾ ਬਿਹਾਰ ਅਤੇ ਯੂਪੀ ਕੀ ਆ ਭਾਰਤ ਦੇ ਦੋ ਰਾਜ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਲਏ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਯੂਪੀ ਅਤੇ ਬਿਹਾਰ ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਇੱਥੇ ਸੀ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਬਣੇਗਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਏ ਪਤਨੀ ਹੈ ਬੀ ਦੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੇ ਆ ਏ ਪਤਨੀ ਹੈ ਬੀ ਦੀ ਬੀ ਪਿਤਾ ਹੈ ਸੀ ਦਾ ਸੀ ਦੀ ਪਤਨੀ ਹੈ ਡੀ ਅਸੀਂ ਸਟਰਕਚਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਏ ਪਤਨੀ ਹੈ ਬੀ ਦੀ ਤਾਂ ਬੀ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮੇਲ ਹੋ ਗਿਆ ਪਲੱਸ ਨਾਲ ਡਿਨੋਟ ਕਰਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਆ ਤਾਂ ਐਰੋ ਨਾਲ ਡਿਨੋਟ ਕਰਤਾ ਹੁਣ ਬੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਹੈ ਸੀ ਅੱਗੇ ਬੀ ਦਾ ਪਿਤਾ ਹੈ ਸੀ ਪਿਤਾ ਵਾ ਪਲੱਸ ਨਾਲ ਡਿਨੋਟ ਕਰਤਾ ਸੀ ਦੀ ਪਤਨੀ ਹੈ ਡੀ ਜਾਣੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬੀ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਡੀ ਦੀ ਧੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਬੀ ਦੀ ਇੱਕ ਭੈਣ ਵੀ ਆ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਆ ਈ ਠੀਕ ਹੈ ਬੀ ਦੀ ਕੀ ਲੱਗੀ ਭੈਣ ਕਿਉਂਕਿ ਹੇਠਾਂ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ 'ਚ ਆ ਗਈ ਫਿਰ ਈ ਦਾ ਚਾਚਾ ਜਿਹੜਾ ਈ ਦਾ ਚਾਚਾ ਵਾ ਉਹ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਦਾ ਕੀ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਦਾ ਭਰਾ ਹੋਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪਲੱਸ ਨਾਲ ਡਿਨੋਟ ਕਰਤਾ ਐੱਫ ਅਤੇ ਐੱਫ ਦੀ ਅੱਗੇ ਪਤਨੀ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਜੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਿਨੋਟ ਕਰਤਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਏ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਜੀ ਨਾਲ ਕੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵਾ ਏ ਦਾ ਜੀ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਕੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੌਂ ਲੱਗੀ ਏ ਜੀ ਦੀ ਨੌਂ ਲੱਗੀ ਨਾ ਏ ਕਿਉਂਕਿ ਚਾਚੀ ਸੱਸ ਬਣੀ ਇਹਦੀ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਾਂਗੇ ਫਿਰ ਸੱਸ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਸਰ ਦੇਖੋ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਨੌਂ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੀ ਦਾ ਜੇ ਨਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਸੱਸ ਲਿਖਣਾ ਸੀ ਪਰ ਇਹ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਐਡ ਕੀਤਾ ਵਾ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜੀ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਇੱਕ ਐਕਸਲ ਵਰਕਬੁੱਕ ਕਿਸ ਦਾ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇੱਕ ਐਕਸਲ ਵਰਕਬੁੱਕ ਆ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਵਰਕਸ਼ੀਟ ਅਤੇ ਚਾਰਟਸ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸੰਗ੍ਰਹਿ ਹੁੰਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਡੋਸ ਆਧਾਰਿਤ ਸਪਰੈਡਸ਼ੀਟ ਪੈਕੇਜ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਡੋਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਧਾਰਿਤ ਸਪਰੈਡਸ਼ੀਟ ਪੈਕੇਜ ਆ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈਗਾ ਵਾ ਜੀ ਲੋਟਸ 1 2 3 ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਉਪਭੋਗਤਾ ਨੂੰ ਟੈਕਸਟ ਟਾਈਪ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕੰਪਿਊਟਰ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸੋਫਟਵੇਅਰ ਉਪਭੋਗਤਾ ਨੂੰ ਟੈਕਸਟ ਟਾਈਪ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕੰਪਿਊਟਰ ਵਿੱਚ ਬੋਲਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਪੀਚ ਰਿਕੋਗਨੀਸ਼ਨ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਵਾਇਰਸਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜੋ ਉਪਭੋਗਤਾ ਨੂੰ ਉਪਯੋਗੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨਾਂ ਦਾ ਦਿਖਾਵਾ ਕਰਕੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਨ ਅਤੇ ਜਾਂ ਚਲਾਉਣ ਲਈ ਮੂਰਖ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ ਹਾਂਜੀ ਇੱਥੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸਣਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮਦਦ ਮਿਲਣ ਵਾਲੀ ਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਣਗੇ ਪਰ ਉਹ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੱਕੇ ਫਰੈਂਡ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਇੱਕ ਵਾਇਰਸ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਟਰੋਜਨ ਹੋਰਸ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਵਾ ਇਸਦਾ ਟਰੋਜਨ ਹੋਰਸ ਦਾ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬਹੁਤ ਮੇਨ ਕੰਮ ਹੈ ਇੱਕ ਯੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਸ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਟਰੋਜਨ ਦੀ ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਪਾਰਟ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਇਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਟਰੋਜਨ ਹੋਰਸ ਬਾਰੇ ਕਿ ਇਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹਾਰਮਫੁਲ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਪੱਕਾ ਦੋਸਤ ਬਣ ਕੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ ਇਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰਦਾ ਬਾਅਦ 'ਚ ਹੈਕ ਕਰਕੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਡਾ ਦਿੰਦਾ ਇਹ ਟਰੋਜਨ ਹੋਰਸ ਆ ਨੈਕਸਟ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਈਮੇਲ ਪਤੇ ਦਾ ਸਹੀ ਫੋਰਮੈਟ ਹਾਂਜੀ ਈਮੇਲ ਪਤੇ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਨੇਮ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ @ ਫਿਰ gmail.com ਤਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇੱਥੇ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਭਾਰਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੰਜਾਬ ਕਿਹੜੀ ਦਿਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪੱਖੋਂ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਭਾਰਤ ਦੇ ਉੱਤਰ ਪੱਛਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤ ਆ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵੰਡ ਸਮੇਂ ਭਾਰਤ ਦਾ ਵਾਇਸਰਾਏ ਕੌਣ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵੰਡ ਸਮੇਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਾਇਸਰਾਏ ਸੀ ਲਾਰਡ ਮਾਊਂਟਬੈਟਨ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜੀ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਪੈਪਸੂ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਹੈ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਪੈਪਸੂ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਪੈਪਸੂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ 8 ਰਿਆਸਤਾਂ ਆਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 1948 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਰਾਜ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਪਸੂ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਸੀਗੀ ਜੀ ਪਟਿਆਲਾ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਦੋਂ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸ਼ਾਸਿਤ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜੀ 1966 ਦੇ ਵਿੱਚ 1966 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹ ਸਾਡੀ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਬਣਿਆ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਬਣਿਆ ਸੀਗਾ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ 1966 ਦੇ ਵਿੱਚ 1966 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਯੂਟੀ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਭਾਰਤ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਗਵਰਨਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਉਹੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਹੁੰਦਾ ਜਾਣੀ ਕਿ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਦਾ ਵਾ ਠੀਕ ਹੈ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੱਖਣ ਪੱਛਮ ਵਾਲੀ ਦਿਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਰਾਜ ਸਥਿਤ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੱਖਣ ਪੱਛਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ ਵਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਆਪਸ਼ਨ ਏ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ
नैक्सट पंजाब के हिमाचल प्रदेश नाल कि ज़िले लगते हैं होशियारपुर मोहाली रूपनगर उपरोक्त सारे ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है जम्मू और कश्मीर नाल पंजाब के किड़े ज़िले की हद लगती है पठानकोट की जम्मू कश्मीर नाल पठानकोट की हद लगती है। नैक्सट है जी पंजाब के किड़े ज़िले किड़े शहर में ज़िले में चिट्टे सोने की भूमि का दर्जा दिता गया। हाँ जी पंजाब की रूम पट्टी गोल्डन आप कह सकते हैं वाइट गोल्ड ऑफ पंजाब कहा जाता मानसा ऑप्शन ए इज़ द राइट आंसर। नैक्सट है पंजाब के किड़े शहर नूं बागां दी नर्सरी वजो जाणिया जांदा। हाँ जी बागां दी नर्सरी जां बागां दी नगरी वजो जाणिया जांदा कपूरथला नूं ऑप्शन डी इज़ द राइट आंसर। देवी तालाब मंदिर कित्थे स्थित आ? हाँ जी देवी तालाब मंदिर देवी तालाब मंदिर आ जिहड़ा जलंधर दे विच ऑप्शन ए बी इज़ द राइट आंसर है। हाँ जी इस दे नाल साडी अज दी वीडियो खत्म हुंदी है। वीडियो तुहानू किस तरह की लगी कृपा करके कमेंट बॉक्स दे विच जरूर दस देना। जेकर वीडियो चंगी लगी होवे तां प्लीज़ वीडियो नू लाइक अते शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद जी थैंक्स फॉर वॉचिंग।